स्नोरिंग या खर्राटे लेना हम सबको ही नहीं पसंद बिकॉज इट फील्स लाइक एन एम्बैरेसिंग फैक्टर। और ये एक डिसऑर्डर भी है जो नेसल कंजेशन, एजिंग, ओवरवेट या अल्कोहल कंजप्शन की वजह से होता है। बट डोंट वरी, आयुर्वेदा में स्नोरिंग डिसऑर्डर को टैकल करने के कई तरीके हैं, जैसे हर्बल रेमेडीज लाइक टर्मरिक, शंखपुष्पी फ्लावर एंड तुलसी लीव्स, नासिया और नेसल एडमिनिस्ट्रेशन जो एक डॉक्टर के एडमिनिस्ट्रेशन में होता है, dietary recommendations like avoiding certain heavy, oily, spicy foods, etc., and following correct sleep position. It is advisable to consult your doctor for the treatment to work properly. तो आज ही book appointment with us and ऐसी और informative videos के लिए subscribe to our channel.